Good morning, students. How are you? Students, this is our fourth lecture on the first lesson, The Living World. And this is the first lesson of class 11, Biology. Good morning to all of you. Students, in our previous class, which was a slight short class, we have discussed about the binomial nomenclature, right? Okay. So there, in our previous class, we have seen how binomial nomenclature method is used to write the biological name of different organisms. So there we have seen the examples of a variety of mango. Okay, so the biological name of mango is Mangifera indica. Okay, and Mangifera refers to genus and indica refers to species. Okay, and if I write linn as the third word, then it refers to the scientist or the person who has seen or discovered that species for the first time. Student, this binomial nomenclature was given by a famous scientist, and the name of the scientist is Carolus Linnaeus. So up to this we have discussed, right? Okay. Now, students, I am going to write the biological name of human being, and you have to write the word which refers to the genus and the word which refers to the species. Okay. So, for example, if I write here Homo sapiens, okay. If I write here Homo sapiens, then what is the word which signifies the genus and what is that word which signifies the species? Okay, students, I am waiting for the answer. If you have written present, ma'am, if you have given your attendance, then you can start writing the answers and you can participate in the discussion. Okay, so in today's class, yes, Saloni Dhakar, she has given the right answer. The name of the genus is Homo, okay, right? And the name of the species, is what? The sapiens, okay. So, Homo refers to genus and species refers to the sapiens. Right, students? Just a minute. Okay, so now if I have written the two word pair Homo sapiens, then you may see that if I am writing it with using my hand, then I have to underline both the words separately. Okay. Okay, both the words separately. Okay, and the name of the genus should be with the capital letter. It should start with the capital letter, and the name of the species should start with the small letter. I should write S. Okay, so this is the genus and this is the species. Okay, so this was what we have done in our previous lecture. Okay, students, the topic that I am going to take today is the taxonomic categories, and this is the part 4. And I think if the internet connection is okay and if it streams well, then we'll finish this lesson today only. Okay, so if you recall the previous lecture, there we have said that suppose if I write birds, or if I write mammals, or if I write animals, so each of the group, whatever is the significant for any type of character, any type of organism, that small group is known as taxa. Okay, so this taxa we have discussed in the last part of the previous video. So here again, I am taking from that only. So we'll
In today's class, we will discuss each group which is known as taxa in detail. So we'll see what are the characteristics of each of the taxa and what is the name which is given to each of the taxa. Okay. So when this biological name is written, it is handwritten, both the words, the genus and the species, both are underlined separately. And if they are printed or if we are using a computer, then we have to follow the italics. Okay. So if we write any word in italics, the genus name and the species word in italics, italics signifies their Latin origin. Normally the biological names are in Latin words. Okay. Latin is the language. Okay. Which is not followed in India. It is abroad language. Okay. So normally the biological name is written in Latin. So whenever we write an italics word while writing the biological name, it refers to their Latin origin. Okay. Now we'll see here. So today, in today's class, we are going to discuss about the taxonomic categories. Okay. So let us see what are the taxonomic categories. Okay, students. So I have written certain categories here. And if I say in a simple language, each of these categories refers to a taxa, okay, that we had discussed in our previous class. So each of the group is known as a taxa. And if all the organisms are classified and if we write in the order of their characteristic that we see, okay, so we make a hierarchy, okay. Hierarchy is the arrangement of different groups on the basis of their similar and different characteristics. Okay. Here the hierarchy written in this, the species is at the lower side. The taxa, which is species, is written on the lowermost side of the hierarchy. And kingdom takes the highest position in the classification hierarchy or the taxonomic category. Okay. Taxonomy is a branch of science which deals with naming and giving a definite character to the living organism. Okay. And if you refer to class 9, there we have seen that normally in biology, we follow the five kingdom classification. Okay, five system kingdom classification, which was given by Robert Whittaker. Okay, so in class 11th also will follow the same pattern, that is the classification of five kingdom classification, which was given by Whittaker. Okay, so there, if you have seen, then in the class 9th only, after the five kingdom classification, a hierarchy was written. Okay, so in this hierarchy, the lowermost position is occupied by species and the highest position is occupied by the taxa, which is kingdom. And each of the group refers to a taxa. Har ek group jo hai, isme wo kya hai? Ek taxa hai. Ye species bhi ek taxa hai, genus bhi ek taxa hai, family bhi ek taxa hai. So individual, every group refers to a taxa. And isko agar hum is order mein likhte hain, to ye hai hierarchy. If we talk about the smallest unit, इसमें जो सबसे छोटा taxa है, the smallest taxa here is species, and the highest unit or the category or the taxa in the taxonomic category is occupied by kingdom. ठीक है? तो ये आपका MCQ का question होता है कि smallest unit एक taxonomic characteristic category की कौन सी होती है? तो वो है आपका species. And highest category कौन सी होती है आपके kingdom. ठीक है, kingdom same वही मैंने जो आपको बताया class science में हमने पढ़ा था five kingdom classification. तो five kingdom classification में let me see what is the name of each of the kingdom which is given by Robert Whittaker. अगर आपको recall कर सकते हो तो आपको पांचों kingdom के नाम लिखने हैं जो कि सजेस्ट किए थे रॉबर्ट व्हाइटेकर ने. ओके, तो स्टूडेंट्स, आई एम वेटिंग फॉर द आंसर. ठीक है, इस हायरार्की में लोअर पोजीशन स्पीशीज की है, हायर पोजीशन किंगडम की है. सबसे पहले ऊपर हम पढ़ते हैं किंगडम,
Then the next taxa is okay. So one student has given the right answer, Tejasi. Monera protesta, fungi, plantae and animalia. Very good, very nice. Okay, so Tejasi has given the right answer, and the five kingdom which was given by the five kingdom classification which was given by Robert Whittaker were Monera. The first one was Monera, then the second one is Protesta, then it is followed by fungi, plantae and animalia. ओके, तो ये वो सेम किंगडम है. तो हमने ये देखा कि ये जो फाइव कैटेगरीज अभी हमने पढ़ी, फाइव टैक्सा जो हमने पढ़े, वो सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन पे हैं. ठीक है, उसके बाद सारे बच्चे लगभग राइट आंसर दे रहे हैं. मोनरा, पॉरीफेरा, तो अभी हम उसके अंदर और जाएंगे. ठीक है, फाइलम्स में जब हम जाएंगे तब आएगा पॉरीफेरा, अभी नहीं आएगा. मैं किंगडम पूछ रही थी आपसे. ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है. यहाँ पे सारी कैटेगरीज को हमें अलग अलग पढ़ना है, सारे टैक्सा को हमें अलग पढ़ना है. ओके, ठीक है. तो सबसे पहले हुआ किंगडम. नाउ नेक्स्ट यूनिट इज ऑक्यूपाइड बाय फाइलम एंड डिवीजन. इफ वी आर रीडिंग और राइटिंग अबाउट एनिमल्स, अगर हम एनिमल्स की कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे हैं, तो डिवीजन के बाद जो नेक्स्ट यूनिट आएगी वो फाइलम आएगी. लेकिन अगर हम क्या पढ़ रहे हैं, प्लांट, तो वहां पे क्या आएगा, डिवीजन. ठीक है, आपको याद है ना, डिवीजन थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म. तो हमने प्लांट्स में क्या वर्ड यूज किया था, डिवीजन. ठीक है, ओके. और फाइलम में, अगर फाइलम में आपको याद है, पोरिफेरा, सिलेंट्रेटा, ये सब क्या थे, ये फाइलम थे. ठीक है, तो एनिमल्स के लिए जब भी हम पढ़ेंगे हमें फाइलम वर्ड यूज करना है. एंड वेन एवर वी आर अंडरस्टैंडिंग और रीडिंग अबाउट प्लांट्स, देन वी हैव टू फॉलो डिविजन. तब हमें क्या पढ़ना है, डिविजन. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट यूनिट इज क्लास. ठीक है, और जैसे जैसे हम नीचे जा रहे हैं, द द यूनिट बिकम स्मॉलर एंड स्मॉलर. ठीक है, ओके. तो फाइलम के बाद क्लास, चाहे वो एनिमल है या वो प्लांट है, हायरार्की में जो नेक्स्ट यूनिट है आएगी वो आपकी क्लास ही आएगी. क्लास के आगे ऑर्डर, देन फैमिली, देन जेनस, एंड द लास्ट वन इज स्पीशी. ठीक है, तो अब हम व्हाट विल डू, विल स्टडी ईच ऑफ दिस टेक्सा और ईच ऑफ दिस यूनिट और कैटेगरी इन डिटेल. हम इनके एक एक एग्जाम्पल लेके, ऐसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल है, कुछ बुक्स में भी आप देख सकते हो, बट विल ट्राई टू टेक एटलीस्ट वन एग्जाम्पल ऑफ ईच ऑफ द ग्रुप टू सी वॉट रिफर्स टू अ स्पीशीज और अ जेनस और अ फैमिली, ऑर्डर, डिविजन, फाइलम. ओके, सो टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ दीज यूनिट वी हैव टू सी, वी हैव टू लर्न द एग्जाम्पल. ठीक है, तो अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे सबसे लोएस्ट यूनिट विच इज नोन एज स्पीशीज से. क्योंकि अगर हाइएस्ट से अगर स्टार्ट करूंगी तो आपको समझ में नहीं आएगा. तो हम सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट करेंगे पढ़ना, फ्रॉम द लोअर मोस्ट यूनिट. ओके, सो द लोअर मोस्ट यूनिट इज स्पीशीज. और स्पीशीज की डिफिनेशन आपको बहुत अच्छे से मालूम है, बहुत बार पढ़ लिया आपने, 9th में पढ़ लिया आपने, 10th में पढ़ लिया आपने, 8th में भी स्पीशीज की डेफिनेशन पढ़ी है. ठीक है, तो स्पीशीज की डेफिनेशन क्या है, स्पीशीज रिफर्स टू अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स और अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल विच कैन इंटरब्रीड अमंग देमसेल्फ. ऐसे ऑर्गेनिजम्स के इंडिविजुअल जो आपस में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं टू गिव राइज टू अ न्यू वन. ठीक है, क्या प्रोड्यूस करने के लिए, एक न्यू वन. तो ऐसे सारे ऑर्गेनिजम्स को, अगर उनके पूरे ग्रुप को हम क्या कहते हैं कि दे ऑल बिलोंग टू अ स्पीशीज. जैसे उस दिन मैंने आपको बताया था कि मैंगो के सीजन में वी हैव मेनी वेराइटीज ऑफ मैंगो. ठीक है, तो सबकी स्पीशीज अलग है. अगर आप जाओगे उनका साइज और शेप देखोगे तो मैंगो के अलग अलग शेप्स आपको दिखेंगे. ठीक है, बड़ा है, छोटा है, गोल है, लंबा है. तो इस तरह से ये जो अलग अलग शेप्स मैंगो के हैं, ये क्या है, दे आर रिफरिंग टू डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज, पर सबका एक कॉमन जेनस है, मैंगिफेरा. ठीक है, ओके. सो वहां पे हमने देखा था. अब यहाँ पे कुछ और एग्जांपल्स भी हम देखते हैं स्पीशीज के लिए. जैसे कि अगर मैं एक बात करूं कि एक कैट लिया और एक डॉग, ठीक है, या एक एलिफेंट लिया और एक हॉर्स, तो दोनों एंटायरली डिफरेंट ऑर्गेनिज्म है ना. ओके,
एलिफेंट की ब्रीडिंग जो है वो हॉर्स के साथ नहीं होगी, हॉर्स की ब्रीडिंग डॉग के साथ नहीं होगी, तो इसका मतलब दे ऑल आर इंडिविजुअली डिफरेंट। तो व्हेन दे आर इंडिविजुअली डिफरेंट, व्हेन दे आर नॉट केपेबल ऑफ इंटरब्रीडिंग अमंग देमसेल्फ, तो इसका मतलब कि वो क्या हुए, वो अलग स्पीशीज हुए। एक और एग्जाम्पल अगर आपने, आपको याद हो आपने क्लास 10th में पढ़ा था जेनेटिक्स वाले लेसन में, हेरिडिटी वाले, ठीक है, उसमें आपने पढ़ा था कि बीटल की एक वैरायटी है कि जो पहले ग्रीन कलर का है, उसके बाद कुछ चेंजेस उसमें आए और म्यूटेशन हुआ और उसका जो कलर है वो रेड में चेंज हो गया। तो जब तक दोनों में ब्रीडिंग पॉसिबल थी तब तक वो एक ही स्पीशीज के थे, लेकिन जब ये और सालों बाद देखते जाएंगे अगर रेड बीटल में कुछ और ऐसे चेंजेस आए कि वो बहुत सालों बाद अगर ग्रीन बीटल के साथ रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहा, इंटरब्रीड नहीं कर पा रहा, तो इसका मतलब जो रेड बीटल बना है वो क्या बना है, वो एक नई स्पीशीज बनी है, ठीक है। तो इसका मतलब स्पीशीज रिफर टू अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल विच शेयर सेम कैरेक्टरिस्टिक, विच शेयर कॉमन कैरेक्टरिस्टिक, एंड द फोरमोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इज दैट दे आर केपेबल ऑफ इंटरब्रीडिंग अमंग देमसेल्फ टू प्रोड्यूस अ हेल्दी प्रोजेनी, ठीक है, एक हेल्दी प्रोजेनी को प्रोड्यूस करने में वो केपेबल होते हैं, तो वो सब एक स्पीशीज है। मतलब मैंगो अलग स्पीशीज है, गोवा गोवा अलग स्पीशीज है, ये सब अलग अलग स्पीशीज के हैं, ठीक है। चलो नाउ विल मूव टू जेनस, ओके। सो अब यहाँ पे हम एक एक कैटेगरी तो पढ़ेंगे, एक एक यूनिट पढ़ेंगे, लेकिन हम इनके रिलेशंस भी पढ़ेंगे कि हमने क्यों स्पीशीज के बाद जेनस लिखा है, क्यों हमने स्पीशीज के बाद फैमिली यहाँ पे प्लेस क्यों नहीं कर दी है, ठीक है, ये ऑर्डर कैसे बना। तो इस ऑर्डर को बनाने के लिए पहले सारे ऑर्गेनिज्म की कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ा गया, उनके बीच में सिमिलैरिटीज देखी गई, डिफरेंसेस देखे गए, एंड देन क्या बताया गया कि ये जो टेक्सोनोमिक कैटेगरी है ये कैसे बनेगी, इसमें हमें लोअर मोस्ट किसको रखना है और अपर मोस्ट किसको रखना है, ठीक है। तो अभी हमने एग्जाम्पल देखा था दैट हाउ द ऑर्गेनिजम्स आर ऑफ डिफरेंट स्पीशीज, नाउ वी विल लर्न हाउ द स्पीशीज इज रिलेटेड टू जेनस। मतलब अब हम ऐसा कुछ देखेंगे कि जहां पे स्पीशीज अलग है लेकिन जेनस सेम है, ठीक है, ओके। नाउ हियर इज एन एग्जाम्पल, आप एक अच्छा सा एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हो जेनस। सो हियर वी आर, अभी आपको एक क्लियर कट पता होना चाहिए कि आप क्या पढ़ रहे हो। यू शुड हैव अ नॉलेज दैट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ स्पीशीज एंड अ जेनस, ओके। तो यहाँ पे हमने जो एक एग्जाम्पल लिखा है जेनस का, हियर आई हैव रिटन थ्री नेम्स, ओके, वन इज पैंथेरा टाइग्रस, अनदर वन इज पैंथेरा पार्डस, एंड द थर्ड वन इज पैंथेरा लियो। तीन अलग अलग नाम है, ठीक है। नाउ विल सी द सिमिलैरिटीज, इफ यू सी द वर्ड सिमिलर इन ऑल ऑफ दीज, सो पैंथेरा पैंथेरा एंड पैंथेरा, इट मीन्स दे ऑल हैव द सेम जेनस, तीनों में जो जेनस है वो सिमिलर है, ओके। सो पैंथेरा रिफर्स टू द जेनस, जैसे आपको पहले मैंने बताया कि जो पहला वर्ड है वो क्या बताता है, वो बताता है जेनस, और जो सेकेंड वर्ड है वो सिग्निफाई करता है स्पीशीज, ठीक है। तो हमने यहाँ पे देखा कि तीनों में जो जेनस है वो एक ही है, दैट इज पैंथेरा, और जो स्पीशीज है वो डिफरेंट है, लाइक टाइग्रस, टाइग्रस है, मतलब कि पैंथेरा टाइग्रस इज द बायोलॉजिकल नेम फॉर टाइगर, टाइगर उसका कॉमन नेम है, ठीक है। टाइगर कौन सी वैरायटी की बिग कैट है जिसमें स्ट्रिप्स होते हैं, ठीक है। तो जो स्ट्रिप्स वाला जो एक एनिमल है जो कि कार्निवोर है और एक बिग कैट्स में आता है, वो है आपका पैंथीरा टाइग्रस, जेनस है पैंथीरा और उसकी स्पीशीज क्या है, टाइग्रस, ठीक है, स्पीशीज अलग हो गई। नेक्स्ट अब हम देखते हैं पैंथीरा पार्डस, लेपर्ड, लेपर्ड भी बिग कैट्स में आता है ना, ओके, दोनों में सिमिलैरिटी भी है, दोनों कार्निवोर है, दोनों बिग कैट्स में आते हैं, ओके, और डेंजरस एनिमल्स भी हैं, हर्बीवोर्स के लिए या ग्रास ईटिंग एनिमल्स के लिए, क्योंकि वो उनको फीड करते हैं, ओके। तो आप लेपर्ड को आप कैसे पहचानोगे, लेपर्ड में आपको पता है ना कि नॉर्मली लेपर्ड में राउंड राउंड स्पॉट्स होते हैं और टाइगर में स्ट्रिप्स होती हैं, ठीक है, यहाँ पे स्पीशीज अलग हो गई। थर्ड हमने एग्जांपल देखा पैंथेरा लियो, पैंथेरा लियो मतलब कि लायन, लायन फिर एक एंटायरली डिफरेंट एनिमल हो गया, ठीक है।
अब इनमें अगर आप देखोगे सिमिलैरिटीज तो हैं, पर इनमें इंटरब्रीडिंग पॉसिबल नहीं है, तो इसीलिए क्या हुआ, ये एक एंटायरली डिफरेंट स्पीशीज हुए, बट इनका जो जेनेस है वो एक ही है, एंड जेनेसिस पैंथीरा, बिकॉज दे हैव सिमिलैरिटीज ऑल्सो. सो इफ वी लुक टू द सिमिलैरिटीज, देन स्पीशीज हैव द इंडिविजुअल्स ऑफ स्पीशीज शेयर मोर कैरेक्टरिस्टिक्स इन कॉमन एज कंपेयर टू द जेनस. ठीक है, सारे टाइगर्स में ज्यादा सिमिलैरिटीज है, और अगर हम इन सिमिलैरिटीज को कंपेयर करें, कैरेक्टरिस्टिक्स को कंपेयर करें किससे, टाइगर की लेपर्ड से, तो दोनों अलग है, बट उनमें शेयर कॉमन क्या है, कार्निवोर है दोनों. ठीक है, दोनों बिग कैट्स में है, दोनों का रनिंग पैटर्न एक है, या तीनों का रनिंग पैटर्न एक है, ओके, फीडिंग पैटर्न एक है. सो यहाँ पे हमने एक एग्जांपल देखा वेयर द जेनेस इज सेम बट द स्पीशीज इज डिफरेंट. ओके, नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ यूनिट. ठीक है, नेक्स्ट कैटेगरी आपकी आती है अब फैमिली. ठीक है, अब यहाँ पे आप फैमिली का एग्जाम्पल देखोगे, फॉर एग्जाम्पल ऑरेंज एंड लेमन दोनों ही क्या है, सिट्रस फ्रूट है. ओके, सो सिट्रस फ्रूट है, देयर फोर यहाँ पे मैंने क्या लिखा है आपको, सेम फैमिली है, तो दोनों एक डिफरेंट ऑर्गेनिज्म, सॉरी मतलब ऑर्गेनिज्म तो है ही, प्लांट है दोनों. ओके ठीक है, ऑरेंज एक डिफरेंट प्लांट है, लेमन एक डिफरेंट प्लांट है, बट इन स्पाइट ऑफ बीइंग डिफरेंट दे शेयर द कॉमन कैरेक्टरिस्टिक कि ये खट्टे फल है. ठीक है, खट्टे फ्रूट्स हैं ये, इनमें सिट्रिक एसिड होती है. ओके, तो वो एक काम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होगी, इसी वजह से बोथ ऑफ देम आर केप्ट अंडर द सेम फैमिली रूटेसी. इन दोनों को ही कौन सी फैमिली में प्लेस किया गया है, रूटेसी. ठीक है, सो नाउ वी हैव सीन दैट टू एंटायरली डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स, टू एंटायरली डिफरेंट प्लांट्स मे ऑल्सो बिलोंग टू सेम फैमिली बिकॉज ऑफ सम सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक. और यहाँ पे इनकी जो सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक है, इनके लीफ का पैटर्न, थोड़ी शाइनी लीफ होती है, थिक लीफ होती है. ठीक है, और इनका जो जो फ्रूट होता है वो राउंड होता है, और जो राइप होने के बाद येलो हो जाता है दोनों में, दोनों में सिट्रिक एसिड होती है. सो बोथ ऑफ देम बिलोंग टू द सेम फैमिली रूटेसी. ठीक है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो कि हम फाइंड आउट कर सकते हैं. जस्ट अ मिनट स्टूडेंट मैम. ओके स्टूडेंट, सो नाउ ट्राई टू सी हियर, यहाँ पे आप देखो कि ये मैंने क्या लिखा है. चलो मैं इसमें ये छुपा देती हूँ, ये मिटा देती हूँ. ओके, ये अब आपका वर्क है. ट्राई टू फाइंड आउट व्हाट आर द वर्ड्स हियर एंड व्हाई आई हैव रिटन हियर. ठीक है, आपको इन फोर वर्ड्स की में सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक ढूंढनी है. ठीक है, क्या सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक है लायन टाइगर कैट एंड लेपर्ड में. ओके, ओके स्टूडेंट, सो व्हाट इज द सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक इन ऑल द फोर ऑर्गेनिजम्स दैट दे बिलोंग टू, ये ज्योति मीना, श्रेया पराशर, फोर लेग्स. ओके, सो कार्निवोर. ओके ठीक है, सारे हाँ बच्चे राइट आंसर बोले, लायन टाइगर कैट एंड लेपर्ड आर पुट इन द सेम जेनस फेलिडस कैट्स एंड इन द फैमिली फेलिडी कैट फैमिली. राइट, तो लगभग सारे बच्चे राइट आंसर बोल रहे हैं. ये मैंने एक और एग्जांपल ले लिया, यहाँ पे लायन टाइगर कैट लेपर्ड. ठीक है, ये ऑल द ऑर्गेनिज्म दे आर इन द सेम कैटेगरी बिग कैट्स में. ठीक है, कैट एक स्मॉल कैट है, मतलब एक तरह के कैट्स हैं सब. ठीक है,
ये जो तीनों है, लायन टाइगर लेपर्ड, ये बिग कैट है और ये स्मॉल कैट है तो कैट, ठीक है ओके। अब ये जो सारे के सारे हैं, दे ऑल फोर आर प्लेस्ड इन द सेम फैमिली, दे ऑल बिलोंग टू द सेम फैमिली, दैट इज फेलिडी। ओके, इट मींस कि दे शेयर अ सेम कैरेक्टरिस्टिक। तो इफ इफ यू वांट टू फाइंड आउट द सेम कैरेक्टरिस्टिक कि क्या कैरेक्टरिस्टिक कॉमन है, कार्निवोर है ठीक है, ऑल हैव फोर लेग्स, उनका पैटर्न चलने का, फीडिंग का पैटर्न ठीक है, एंड चेजिंग पैटर्न, ये सब क्या है, नॉर्मली सिमिलर है, लुक वाइज ऑल्सो दे आर सिमिलर टू ईच अदर। ओके, सो बिकॉज ऑफ दिस दे आर केप्ट अंडर द सेम फैमिली, फेलिडी। ठीक है, तो इन सबको हमने कौन सी फैमिली में रखा, फेलिडी। सो फेलिडी इज द फैमिली। ओके, नाउ विल मूव टू द नेक्स्ट कैटेगरी, दैट इज ऑर्डर। तो अब हमने एक एग्जांपल दिया था कि अगर जेनस अलग अलग हो देन ऑल्सो द फैमिली कैन बी सिमिलर। ओके, यहाँ पे हमने देखा सबका जेनस, इन तीनों का तो ये, इन दोनों का तो जेनस, लायन टाइगर और लेपर्ड का तो जेनस भी सिमिलर है, पर कैट का जेनस अलग है। ओके, तो कैट को भी हमने इनके साथ प्लेस किया, मीन्स द सेम जेनस कैन बी प्लेस्ड इन द फैमिली। ठीक है ओके, सो इंटर रिलेटेड जेनस में बी प्लेस्ड इन द फैमिली। ठीक है ओके, नाउ विल, अब हम यहाँ फैमिली से ऊपर जाके अब हम नेक्स्ट एक यूनिट पढ़ेंगे, एंड दैट इज ऑर्डर। ठीक है, क्या पढ़ेंगे, ऑर्डर। नाउ हियर आई थिंक दिस इज विजिबल टू यू, यस इट इज विजिबल। ओके, नाउ आई हैव रिटन फेलिडी एंड कैनिडी। फेलिडी एंड कैनिडी आर बोथ आर द फैमिली, दोनों क्या है, एक तरह की फैमिली है। ओके, एंड फेलिडी एंड कैनिडी बोथ ऑफ देम आर प्लेस्ड इन द सेम ऑर्डर, दोनों ही एक सिमिलर ऑर्डर में है, एंड द ऑर्डर इज कार्निवोरा। ठीक है, ऑर्डर क्या है, कार्निवोरा। तो यहाँ पे विल सी दैट द फेलिडी रिफर्स टू जो फेलिडी की जो फैमिली है, ओके, कैट जो फैमिली को बिलोंग करती है दैट इज फेलिडी, एंड डॉग जिस फैमिली को बिलोंग करता है दैट इज कैनिडी। ओके, सो डॉग बिलोंग्स टू कैनिडी एंड एंड कैट बिलोंग्स टू फेलिडी। ओके, दोनों क्या है, फैमिली। नाउ विल स्टडी हाउ द इंटर रिलेटेड फैमिलीज कैन बी इन द सेम ऑर्डर, इंटर रिलेटेड जो फैमिलीज हैं वो एक ही ऑर्डर में कैसे हैं। अब इस समय बेटा क्योंकि आप पहली बार पढ़ रहे हो तो आपको ये बहुत कंफ्यूजिंग लगेगा कि ये फैमिली तो इसमें आई थी तो ऑर्डर इसमें आ गया, लेकिन आप बार बार आप इसको पढ़ोगे, एक बार आप तो ये फर्स्ट टाइम ही पढ़ रहे हो ना, तो हो सकता है सब मेशअप हो रहा है। वंस यू रीड मीन्स अगेन, इफ यू रीड अगेन यू रिवाइज, दैट विल ऑटोमेटिकली फिट इन योर माइंड, और देन एट दैट टाइम यू विल फाइंड वेरी इजी टू लर्न देम। ठीक है, तो पहली बार हो सकता है आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगे, बट उससे घबराना नहीं है, आगे और बहुत बार पढ़ना है तो आपको ये, आप ये पढ़ लोगे। ठीक है ओके, सो व्हाट वी हैव सीन यहाँ पे डीएई। अच्छा, एक और चीज आपको बतानी थी, जब ये फैमिली लिखते हैं ना हम, फैमिली में जो बायोलॉजिकल नेम फैमिली का आता है उसमें आगे एई आ जाता है। ठीक है, तो ये फेलिडी, ये कैनिडी। ठीक है ओके, जैसे हमने यहाँ पे एक फैमिली पढ़ी थी रूटेसी, सी ए ई, तो जब भी फैमिली आएगी हम ए ई आगे लगा देते हैं। ठीक है, सो फेलिडी एंड कैनिडी बोथ ऑफ देम शेयर द कॉमन ऑर्डर, एंड द नेम ऑफ द ऑर्डर इज कार्निवोरा। ठीक है, दोनों को ही हमने एक ऑर्डर में प्लेस किया है, और उस ऑर्डर का नाम क्या है, कार्निवोरा। एंड व्हाई दे आर प्लेस इन द सेम ऑर्डर, ऑर्डर का नाम देखो वहीं से पता चल जाएगा, ऑर्डर का नाम क्या है, कार्निवोरा। इट मीन दैट दे आर कार्निवोर्स एनिमल, एंड व्हाट आर कार्निवोर्स एनिमल, द एनिमल्स व्हिच ईट फ्लैश, जो कि फ्लैश खाते हैं उनको क्या कहते हैं, कार्निवोर्स। ठीक है, तो इस तरह से फेलिडी एंड कैनिडी दे आर प्लेस्ड इन द सेम ऑर्डर, एंड द ऑर्डर विल बी कार्निवोरा। ओके, नाउ लेट अस मूव टू द नेक्स्ट हायर यूनिट। एक हम नेक्स्ट हायर यूनिट में चलेंगे जहां पे हम देखेंगे कि ऑर्डर्स के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अभी हमने देखा
कार्निवोरा, यहां तक हम पहुंच गए, फैमिली और ऑर्डर में हमने रिलेशन देख लिया। नाउ वी विल सी हाउ द इंटर रिलेटेड ऑर्डर्स कैन बी फ्रॉम द सेम क्लास। ठीक है, इंटर रिलेटेड, अभी हमने यहाँ पे क्या देखा कि जो इंटर रिलेटेड फैमिलीज है वो सेम ऑर्डर में कैसे होती है। ये इंटर रिलेटेड फैमिलीज थी, सेम ऑर्डर में शेयर किया था इन्होंने। अब हम क्या पढ़ेंगे, हाउ द इंटर रिलेटेड ऑर्डर्स मे बी ऑफ द सेम क्लास। एज विल मूव अबव, द नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक विच इज शेयर्ड बाय द इंडिविजुअल्स ऑफ द टू डिफरेंट टैक्सा बिकम लेस। इसका मतलब ये कहने का है कि जैसे जैसे हम हायरार्की में ऊपर की तरफ जाएंगे, जो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं दो टैक्सा ग्रुप के बीच में, उनके ऑर्गेनिज्म के बीच में, वो क्या होने लग जाएगी, वो कम होने लग जाएगी। और जैसे जैसे हम नीचे आएंगे, इन दोनों के बीच में जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो बढ़ती जाएगी, सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक इंडिविजुअल्स के बीच में बढ़ती जाएगी। ठीक है, ओके ओके। आप लोगों ने पॉलीमोनियल्स भी लिखा हुआ है, ये भी एग्जांपल बुक में दिया हुआ है। तो एक्चुअली एवरी लाइन इज नॉट पॉसिबल टू टेक इन द क्लास, बट एक एक मैंने एग्जाम्पल इसलिए लिया ताकि आपको समझ में आ जाएगी। आप फ्लावर की भी फैमिलीज होती हैं जो एक जैसी लगती हैं, उसलिए उनको हमने एक उसमें कैटेगरी में लिया हुआ है। तो वो भी एग्जाम्पल दिया हुआ है, बुक में पढ़ लेना, आपको इसी समझ में आ जाएगा। नहीं आया तो आप यू कैन आस्क ऑल्सो। ठीक है, ओके। सो यहाँ पे अब हमने देखा, नाउ विल मूव टू द नेक्स्ट, दैट इज ऑर्डर। ओके, सो ऑर्डर में क्या है, ऑर्डर रिफर्स टू दैट टेक्सा ग्रुप विच हैव द सेम विच हैव द सेम फैमिली। जो इंटर रिलेटेड फैमिलीज हैं, द इंडिविजुअल्स ऑफ इंटर रिलेटेड फैमिली आर प्लेस इन द सेम ऑर्डर। ओके, लेकिन देयर शुड बी सम सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स, ऑन द बेसिस ऑफ दैट ओनली वी कैन कीप इट इन दैट सेम ऑर्डर। सो लेट अस सी द एग्जाम्पल। यहाँ पे दो ऑर्डर के एग्जाम्पल मैंने लिखे हैं, वन इज कार्निवोरा एंड अनदर वन इज प्राइमेटा। ठीक है, कौन से दो ऑर्डर हैं, वन इज कार्निवोरा और दूसरा प्राइमेटा। कार्निवोरा हमने पढ़ा था ना अभी, ऑर्डर का नाम ये रहा। ठीक है, ओके, सो कार्निवोरा एंड प्राइमेटा। नाउ दिस कार्निवोरा एंड प्राइमेटा, इफ यू सी द कैरेक्टरिस्टिक, सॉरी इफ यू सी द एग्जांपल्स व्हिच आर प्रेजेंट इन द फॉलोइंग ऑर्डर्स, इन ऑर्डर्स में ऐसे कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि हम रखते हैं। तो यहाँ पे वी हैव सीन दैट इन कार्निवोरा वी हैव केप्ट, ऐसे तो बहुत सारे आते हैं, कुछ एनिमल्स के हमने एग्जाम्पल लिए हैं, टाइगर कैट एंड डॉग। ठीक है, थ्री एग्जाम्पल्स लिए हैं, कौन कौन से, टाइगर के, कैट का और डॉग का। ठीक है, ओके। यहाँ पे अब हम देख रहे हैं कि कैट एंड डॉग दोनों ऑमनीवोर हैं। ठीक है, जबकि टाइगर क्या है, कार्निवोर है। ओके, थोड़ा सा डिफरेंस आ गया, बट दे आर ऑल प्लेस्ड इन कार्निवोरा। ठीक है, ये कार्निवोरा में रखा गया है। नॉर्मली कैट जो है वो जैसे मिल्क तो ले लेती है, ओके, बट नॉर्मली उसके मोस्ट ऑफ द फूड जो होते हैं वो क्या होते हैं, फ्लैश। तो हमने उसको किस में रखा है, कार्निवोरा में रखा है। एज सच कैट मिल्क के अलावा बहुत ऐसे फ्रूट्स वगैरह जल्दी वो नहीं लेती है, फ्लैश को ज्यादा, फ्लैश होगा कोई एंट दिख गई या कोई फ्रॉग दिख गया तो फ्लैश को कंज्यूम करती है। ठीक है, सो टाइगर कैट एंड डॉग दे ऑल आर केप्ट अंडर कार्निवोरा। ऑर्डर कौन सा है, कार्निवोरा। सिमिलरली प्राइमेटा इज द ऑर्डर इन विच थ्री डिफरेंट एनिमल्स आर केप्ट, मंकी, गोरिल्ला एंड गिबन। ठीक है, ये तीन अलग अलग ऑर्गेनिजम्स हैं। मंकी आप जानते हो, कॉमन मंकी, ठीक है, जिसको हम लंगूर बंदर हिंदी में कहते हैं। फिर गोरिल्ला आप जानते ही हो, ठीक है, गोरिल्ला पे मूवी भी बनी हुई है। अब मतलब मंकी का जो बड़ा साइज हुआ दैट इज गोरिल्ला, जो एप्स में के तरह से होता है। ठीक है, अब एक और आ गया आपका गिबन। गिबन मंकी की वो वैरायटी है विच कम्स बिटवीन, मींस विच इज बिगर देन मंकी बट इट इज स्मॉलर देन गोरिल्ला। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में भी एक
ऑर्गेनिज्म आता है जिसको हम गिबन कहते हैं. ओके सो दे ऑल मतलब एक तरह के वो मंकी की वराइटीज हैं सब. सो दे ऑल आर प्लेस्ड इन द ऑर्डर प्राइमेटा. कौन से ऑर्डर में वो प्लेस किए गए हैं? प्राइमेटा में. ठीक है सो प्राइमेटा इज द ऑर्डर एंड इफ यू सी कार्निवोरा एंड प्राइमेटा दे आर द ऑर्डर्स बट दे आर प्लेस्ड इन द सेम क्लास विच इज मेमिलिया. ओके इन दोनों को ही दोनों ऑर्डर्स को हमने एक ही क्लास में रखा है जिसको हम क्या कहते हैं मेमिलिया. ओके अगर आप क्लासेस अगर आपको याद है हमने 9th क्लास में पढ़ा था ना कि जो वर्टिब्रेटा होते हैं उसमें क्लासेस होती हैं कॉर्डेटा. ठीक है तो क्लासेस हमने कौन कौन सी पढ़ी थी पहले आप ही लिखोगे. चलो टाइप करो व्हाट आर द क्लासेस विच कम अंडर द वर्टिब्रेटा. वर्टिब्रेटा में जो हमने क्लासेस पढ़ी थी वो कौन कौन सी है. ओके सो स्टूडेंट्स आई एम वेटिंग फॉर द आंसर. एक तो आंसर मेमेलिया आ गया और कौन कौन सी क्लासेस हमने पढ़ी थी याद करो क्लास 9 जस्ट रिकॉल. ओके जब तक आप टाइप कर रहे हो मैं यहाँ पे आगे बता रही हूँ आपको. सो यहाँ पे भी हमने ऑर्डर में देख लिया कि जो मेमिलिया हो गया मेमिलिया क्लास का एग्जाम्पल हो गया और प्राइमेटा और कार्निवोरा एग्जाम्पल किसका हो गया ऑर्डर का. ओके नेक्स्ट वी आर लेफ्ट विद दीज टू इन दोनों को. यस स्पाइसेस एम्फीबिया रेप्टिलिया एप्स एंड मेमिलिया. वेरी गुड. ओके प्रवेश सिंह लखनऊ. सो स्पाइसेस एम्फीबिया रेप्टिलिया एप्स एंड मैमल्स दीज वर द 5 क्लासेस जो कि हमने किस में पढ़ी थी वर्टिब्रेट्स में पढ़ी थी. ठीक है तो ये सब जो है मेमिलिया भी एक क्लास है. तो हमने क्लासेस के एग्जाम्पल अभी उस बच्चे ने सारे दे दिए जो यहाँ पे मैं लिख सकती हूँ. स्पाइसेस एम्फीबिया देन रेप्टिलिया देन एप्स एंड मैमल. ठीक है अब ये सब के सब मतलब हमने ये क्या पढ़े ये क्लासेस पढ़े. ये सारे क्लासेस सेम किस में आने चाहिए क्योंकि एनिमल्स हैं सो दे शुड ऑल कम अंडर द सेम फाइलम. ओके सो द फाइलम इन विच दीज क्लासेस आर प्रेजेंट दैट फाइलम इज नोन एज द कॉर्डेटा. ये किस फाइलम में आते हैं कॉर्डेटा. ओके कॉर्डेटा की कैरेक्टरिस्टिक क्या है. कॉर्डेटा में उन ऑर्गेनिजम्स को डाला जाता है विच हैव अ नर्व कॉर्ड. ओके एंड अ वर्टिब्रल कॉलम. जिनमें वर्टिब्रल कॉलम होता है और नर्व कॉर्ड होती है या स्पाइनल कॉर्ड होती है. तो इस तरह से ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम किस में डालते हैं कॉर्डेट्स में. कॉर्डेट फाइलम का नाम है. ठीक है एक बार क्लासेस के नाम हम यहाँ पे लिख देते हैं. कौन कौन से थे स्पाइसेस देन उसके बाद क्या था एम्फीबिया. एम्फीबिया के आगे क्या हमने पढ़ा था रेप्टिलिया और रेप्टिलिया के आगे क्या पढ़ा था एव्स और एव्स के आगे हमने पढ़ा था मेमेलिया. ठीक है सो दे ऑल बिलोंग टू द सेम टाइप ऑफ फाइलम विच इज कॉर्डेट. कॉर्डेट्स कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं विच हैव द वर्टिब्रल कॉलम. ओके जो नर्व कॉर्ड होती है और नोटोकॉर्ड जिनमें प्रेजेंट होती है. ठीक है ओके अब बचा आपका किंगडम. ठीक है किंगडम कौन सा होगा. किंगडम एनिमेलिया मतलब फाइलम जो हमने पढ़े थे पॉरीफेरा सिलेंट्रेटा और यहाँ पे हमने फाइलम पढ़ा कॉर्डेटा दे ऑल बिलोंग टू द सेम किंगडम एंड द किंगडम इज एनिमेलिया. यहाँ पे खत्म करते करते मैं आपको डिवीजन का भी एग्जांपल दे देती हूँ. किंगडम का तो एग्जांपल है प्लांटे. ठीक है और डिवीजन का एग्जांपल क्या है. डिवीजन का एग्जांपल है थेलोफाइटा ब्रायोफाइटा टेडोफाइटा जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म. ठीक है सो स्टूडेंट दिस फिनिशेस योर क्लास. अगर आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो. ठीक है एक बच्चे ने एग्जांपल भी दिया क्या वर्टिब्रल कॉलम नर्व कॉर्ड और एक ही क्वेश्चन मैंने आपको पूछा था कि आपको इनके नाम लिखने आपने लिख दिया था. ठीक है प्रवेद ने उसका राइट आंसर लिख दिया था. ठीक है सो स्टूडेंट्स वी हैव फिनिश्ड द क्लास. इफ यू हैव एनी डाउट आप यहाँ पे पोस्ट कर सकते हो. जब तक आप अपने डाउट पोस्ट कर रहे हो मैं एक छोटा सा रिकैप कर देती हूँ उन बच्चों के लिए जो थोड़ा सा लेट भी एंट्री मारते हैं. अच्छा एक और बात बेटा नाउ दिस लेसन इज फिनिश्ड सो यू शुड बी रेडी विद द डेफिनेशंस एंड द बैक साइड टेक्स्ट बुक क्वेश्चन. ओके और अगर आपने नोट्स बनाए हैं अपनी कॉपी के तो आप उसके साथ रेडी रहो उसकी फोटो खींच लो. और हाँ बेटा एक और चीज
आप जो फाइल बना रहे हो उसमें एक स्कैन के अंदर बहुत सारे फोटो पेजेस मत डालना, फाइल का साइज छोटा रखना। नहीं तो क्या होगा कि वो फाइल इतनी बड़ी हो जाती है कि जैसे क्या बच्चे क्या करते कि 25 पेजेस का एक पीडीएफ बना देते हैं, तो उस तरह से चेक करने में वो एक तो खुलती नहीं है जल्दी, और खुल जाती है तो जब हम चेक करते हैं तो रिटर्न नहीं हो पाती है। तो छोटी छोटी पीडीएफ फाइल बनाओ और इसका रेडी रखो। एक आपका असाइनमेंट क्रिएट करती हूँ मैं आज जाके, और उस असाइनमेंट आपको मिल जाएगा। तो यू शुड राइट द नोट्स एज वेल एज द बैक साइड क्वेश्चन आंसर्स ऑफ द फर्स्ट चैप्टर। सो बी रेडी विद योर असाइनमेंट, ठीक है? ओके, सो यहाँ पे हम एक रिकैप ले लेते हैं स्टूडेंट्स। इन टुडेज क्लास वी हैव लर्न अबाउट द टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर्स कैटेगरीज। सो हायरार्की इज फॉलोड व्हाइल क्लासिफाइंग द ऑर्गेनिज्म, एंड इन दिस द एज वी मूव डाउन ईच ऑफ द यूनिट और द टैक्सा बिकम स्मॉलर एंड स्मॉलर, एंड एज वी मूव फ्रॉम लोअर टू अपर साइड द यूनिट बिकम्स अ हायर यूनिट। ओके, एंड एज वी मूव फ्रॉम लोअर टू अपर साइड द टू इंडिविजुअल्स ऑफ टू डिफरेंट टैक्सा दे शेयर सम लेस कैरेक्टरिस्टिक, एंड एज वी मूव डाउन इन द ग्रुप देन इफ वी कंपेयर टू डिफरेंट टैक्सा देन दे शेयर मोर नंबर ऑफ कैरेक्टरिस्टिक। ओके, सो वी हैव सीन दैट द इंटर रिलेटेड स्पीशीज कैन बी फ्रॉम द सेम जेनस, द इंटर रिलेटेड जेनस कैन बी फ्रॉम द सेम फैमिली, द इंटर रिलेटेड फैमिली शेयर द सेम ऑर्डर कैन शेयर द सेम ऑर्डर। ओके, एंड इन दिस वे द फॉलोइंग हायरार्की वी हैव लर्न, एंड द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन वॉज गिवन बाय रॉबर्ट वाइटाकर। ओके, जिसमें उन्होंने किंगडम कौन से बताए थे, फाइव किंगडम, मोनेरा, प्रोटेस्टा, फंगाई, प्लांटे एंड एनिमेलिया। ठीक है, फिर हमने फाइलम पढ़ा था एनिमेलिया, एनिमेलिया में हमने क्लासेस भी पढ़ी। एनिमेलिया में हम एक फाइलम में आए थे, कौन सा, कॉर्डेटा। कॉर्डेटा की क्लासेस हमने पढ़ी थी, कौन सी, स्पाइसेस, एम्फीबिया, रेप्टीलिया, एप्स एंड मैमल्स, और डिवीजन हमने पढ़े थे किसके, आपका किंगडम था प्लांटे, उसका डिवीजन हमने पढ़ा था थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। फिर क्लासेस में हमने क्लास और ऑर्डर का तो हमने यहाँ पे देख ही लिया है कि ये जो डिफरेंट ऑर्डर्स हैं दे कैन बी ऑफ द सेम, ये क्या होते हैं, ये एक सेम फाइलम को बिलोंग कर सकते हैं। क्लास और ऑर्डर का तो यहाँ पे डिफरेंस था, ये रहा। ओके, अलग अलग फैमिलीज हैं, दे कैन बी ऑफ द सेम ऑर्डर। ठीक है, फिर उसके बाद हमने ये यहाँ पे, मैं भी अब उल्टा चल रही हूँ, ठीक है, फिर हमने यहाँ पे देखा कि ये अलग अलग प्लांट्स हैं, दे कैन बी फ्रॉम द सेम फैमिली, रुचेसी। फिर यहाँ पे हम आए यहाँ पे, अच्छा एक एग्जाम्पल मेरा ये छूट गया था, फाइकस बेंगालेंसिस एंड फाइकस रेलिगियोसा। फाइकस रेलिगियोसा हम बोलते हैं पीपल को, ठीक है, जो नॉर्मल लैंग्वेज में जो सैक्रेड बैनियन एंड पीपल ट्री होते हैं ना उनको, तो फाइकस तो होता है पीपल और फाइकस बेंगालेंसिस होता है कौन सा, बैनियन ट्री। ठीक है, तो ये बैनियन ट्री और ये दोनों ही रिलीजियस ट्री हैं, दोनों का जेनस सेम है बट स्पीशीज दोनों की अलग है, इनमें इंटरब्रीडिंग अमंग देमसेल्फ इज नॉट पॉसिबल। सो स्टूडेंट्स that's all for today, and be ready with your assignment, and all of you have to deposit your assignment compulsory, it is compulsory, and you will be awarded grades and marks for it, so that the marks will be reflected in your in the marks that you get. Okay, so students, till we will join in the next class. Have a nice day, and thank you for observing and present being present in today's class.